الرحيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم بزرگان محترم برادران اسلام آپ کے اس پروگرام میں اس مرتبہ حاضری کے لیے میرے حالات بھی نہیں تھے اور کچھ اپنے ذہنی افکار ایسے تھے کہ ذہن بھی نہیں مان رہا تھا حضرت مفتی صاحب نے بہت اصرار فرمایا کہ ضرور آنا ہے تو میں نے کوشش کی اپنے رب سے مانگا حالات بن جائیں تو میں حاضر ہو جاؤں شاید دوبارہ ملاقات کس کس کی ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے اتنا بڑا مجمع ہوگا دعا ہوگی شاید اوروں کی دعاؤں کے ساتھ جیسا کہ مفتی صاحب بیان فرما رہے تھے اس فقیر کا بیڑا بھی پار ہو جائے میں نے مفتی صاحب سے درخواست کی تھی کس موضوع پر عرض کرنا ہے تو حضرت نے فرمایا کہ معاشرے میں اور معاشرے سے مراد ہے ایمان والوں کے معاشرے میں جوانوں میں اور بوڑھوں میں مردوں میں اور عورتوں میں جو بگاڑ آ رہا ہے اس پر کچھ عرض کرنا میں نے اس کے لیے مختلف مقامات سے قرآن کریم کی آیات دیکھی اس کے متعلق احادیث دیکھی لیکن میری کمزوری یہ ہے ایک تو میں کشمیری سے واقف نہیں ہوں اور دوسرے آپ کو سننے کا وقت وہ ملا ہے جب آپ کا ذہن تھک چکا ہے اب آپ کا ذہن حاضر نہیں اور میں نے کہا کہ میں زبان سے بھی واقف نہیں تو کیرلا اور نیم چڑھا ایک تو آپ تھکے ہوئے اور دوسرا میں تھکا ہوا لیکن اللہ سے مانگے کوئی اس مختصر وقت میں ایسی بات ہو جائے کہ قیامت کے دن جب کچھ کام آنے والا نہ ہو اس وقت میں وہ بات ہمارے کام آ جائے اور کس موقع کی کون سی بات ہوگی جو اللہ کے ہاں بخشش کا ذریعہ بن جائے یہ ہمیں نہیں معلوم ہے حضرت مفتی صاحب نے بہت تفصیل کے ساتھ ایک مضمون آپ کے سامنے پیش کیا جس کا خلاصہ میں یہ سمجھا کہ پروردگار کا انسانیت کے اوپر جہاں اور بہت احسان ہے سب سے بڑا احسان عظیم یہ ہے کہ پروردگار نے انسانوں کو اور ایمان والوں کو وہ دین عطا فرمایا جس کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہے اور میرا اور آپ کا اس پر ایمان ہے قیامت تک یہ دین محفوظ رہے گا آج یہودیت پریشان ہے عیسائیت پریشان ہے ہندوازم بوکھلایا ہوا ہے بدھ مذہب والے پریشان ہیں کہ اگر وہ اپنے دھرم پر چلنا چاہیں اپنے مذہب کو اپنانا چاہیں ان کے سامنے کوئی واضح شاہراہ نہیں ہے ان کے سامنے ان کے مذہب کی صاف باتیں نہیں جن کو وہ مان سکیں
ईसाई हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की सुन्नतों को अपनाना चाहें, उनके पास ईसा अलैहिस्सलाम का तरीक़े ज़िंदगी नहीं। यहूदी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर चलना चाहें, उनके पास मूसा अलैहिस्सलाम की तरीक़े ज़िंदगी, उनकी सुन्नतें नहीं हैं। इसके मुकाबले में इस उम्मत पर यह एहसान हुआ, इस उम्मत को बेहतरीन नबी अता हुए, बेहतरीन किताब अता हुई, बेहतरीन तरीक़ा अता हुआ। युरीदुल्लाहु बिकुमुल युस्र वला युरीदु बिकुमुल उस्र, तुम्हारा मालिक तुम्हारे साथ आसानी चन्नत करना चाहता है। वो दीन अता फरमाया जो हर दौर में नाफिज़ुल अमल रहेगा, हर दौर के अंदर उस पर अमल करना मुमकिन होगा, दुनिया के कोने कोने में इंसान उस पर अमल कर सकेंगे। ऊपर से फिर ये गारंटी दी, ज़मीन दुनिया में ज़माने में ऊंच नीच आएगी, ज़ीरो बम होगा, हालात बदलेंगे, मगर इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहू लहाफिज़ून, ये कुरान मैंने नाजिल किया है, ये दीन मैंने तुमको दिया है, मैं क़यामत तक इस दीन की हिफाजत करूँगा। और जब इस दीन की हिफाजत नहीं होगी और ये दीन मिटेगा और ज़िंदगियों से निकलेगा, उसके बाद फिर क़यामत ही आ जाएगी। और हिफाजत के साथ सिर्फ कुरान करीम के अल्फाज की हिफाजत की जिम्मेदारी नहीं है, वो तफसील से आपने उलमाए किराम से सुना, ख़ास तौर से हजरत मुफ्ती साहब से, कि क़यामत तक परवरदिगार ऐसे लोग पैदा करता रहेगा जो इस दीन को मुकम्मल तौर पर, जिस तरह हजरत रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में था, उसी तरह उसको अमली शक्ल में इंसानों के सामने पेश करेंगे। और दुनिया में ऐसे लोग भी पैदा होंगे जो इस दीन को बदलने की कोशिशें करेंगे, मगर तमाम तक कोशिशें नाकाम होंगी। इंसानों की कोशिशें नाकाम होंगी, शैतानों की कोशिशें नाकाम होंगी। ला याती हिल बातिलु मिन बैन यदै वला मिन खल्फी तनज़ीलुम मिन हकीमिन हमीद, ये उस गालिब की तरफ से नाजिल किया हुआ है, कोई इसको नहीं बदल सकेगा। और फिर अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमाना, ला तज़ालु ताइफ़तुन मिन उम्मती अलल हक़, क़यामत तक एक तबका रहेगा जो इस दीन के ऊपर अमल करके इंसानों के लिए अमली नमूना पेश करेगा और हुज्जत कायम कर देगा कि किसी दौर के अंदर दीन पर अमल करना मुश्किल नहीं है। दीन की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली है, और हजरत मुफ्ती साहब जैसे उलमा, ये आप समझ सकते हैं अल्लाह की हुज्जतों में से एक हुज्जत है कि ऐसे लोग पैदा होते रहेंगे, युजद्दिदु लहुम दीनहुम, जो लोगों की अफकार को भी दुरुस्त करेंगे, लोगों के अमाल को भी दुरुस्त करेंगे। और जिस एतदाल वाले और कुंतुम उम्मतं वसता, बीच के दरमियानी राह पर इस उम्मत को खड़ा किया गया था कुरान के जरिए से, हजरत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से, ऐसे लोग पैदा होते रहेंगे जो उसी एतदाल वाले रास्ते के ऊपर उम्मत को खड़ा रखेंगे, उसमें न इफरात होने देंगे, न तफरीत होने देंगे, न उम्मत को इधर झुकने देंगे, न इधर झुकने देंगे, बराबर वो मुसलसल उनके अफकार को भी दुरुस्त करेंगे, अमाल को भी दुरुस्त करेंगे। मसला क्या है? मसला ये है, उम्मत की हिफाजत यानी एक इंसान की हिफाजत, एक एक कबीले की हिफाजत, जिसके दादा ने दीन कबूल कर लिया, जिसके परदादा ने दीन कबूल कर लिया, उसके लिए हिफाजत की गारंटी नहीं है, हिफाजत की गारंटी दीन के लिए है। और उसके साथ में ये चैलेंज है, इन ततवल्लौ यस्तब्दिल क़ौमन गैरकुम, ए इंसानों मेरा दीन क़यामत तक रहेगा, अगर तुम दीन से हटोगे, मेरे नबी की सुन्नतों को छोड़ोगे, दीन के अफकार में तुमसे कतरो बिंत होगी, जरा सा एतदाल से इधर उधर हटोगे, यस्तब्दिल क़ौमन गैरकुम सुम्मा ला यकूनु अम्सालकुम, क़यामत तक वो लोग पैदा होते रहेंगे जो दीन को सही तरीके से उस पर अमल करके दिखाएंगे, सुम्मा ला यकूनु अम्सालकुम, वो तुम्हारी तरह नहीं होंगे। ये है असल फिक्र का मौजू, ये है असल परेशानी का मौजू, कि क्या हम उन लोगों में से हैं कि जो उस एतदाल वाले रास्ते पर हूँ, और हम उसके लिए कितनी फिक्रें कर रहे हैं, हम उसके लिए कितना सोच रहे हैं। अगर माशरा बिगड़ रहा है, अगर माशरा खराब हो रहा है, उसमें बुनियादी नुक्ता यही है कि इंसान का ताल्लुक अपने मालिक से कमज़ोर हो रहा है, और अपने महबूब
अल्लाह के प्यारे हबीब हजरत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का ताल्लुक कमजोर हो रहा है और इंसान बजाय उनके बताए हुए रास्ते के दूसरे रास्तों को दाएं बाएं तलाश कर रहा है। आज पूरी दुनिया के अंदर एक निगाह तायराना डालिए, क्या ये आयत 1400 साल पहले नाजिल हुई, लेकिन आज जब हम इस आयत को पढ़ते हैं तो हमें नहीं लगता है कि ऐसा लग रहा है जैसे ये आज के लिए नाजिल हुई है। ला तत्तखिदू बितानतुम मिन दूनिकुम ला यालूनकुम खबाला वद्दू मा अनतुम कद बदतिल बग़दाउ मिन अफ़वाहिहिम वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर। ओ ईमान वालों, उन लोगों को अपना दोस्त न बनाओ जिनको तुम अपना दोस्त बनाते हो, उनके तरीकों पर चलने की कोशिश करते हो, उनकी तरह सूरतें बनाते हो, उनकी तरह सीरतें बनाते हो, उनकी तरह अपनी जिंदगी को ढालते हो, उनके तरीकों पर शादियां करते हो, उनके तरीकों पर खाते हो पीते हो और जिंदगी के नक्शे मुरत्तब करते हो और तुम उनसे मोहब्बत करते हो, उनका हाल क्या है? ला यालूनकुम खबाला, वो तुम्हारी दुश्मनी में कभी कमी नहीं करते हैं, तुम्हें नुकसान पहुंचाने में कोई दकीका नहीं छोड़ते हैं। कद बदतिल बग़दाउ मिन अफ़वाहिहिम, मैं और आप चीखते और चिल्लाते हैं कोई कार्टून बना रहा है, कोई अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घर की जिंदगी का मजाक उड़ा रहा है और वो गंदी बातें कह रहा है जो अबू जहल नहीं कह सका था, उतबा और शैबा नहीं कह सका था, उस दौर के बदतरीन मुनाफिक नहीं कह सके थे, उस दौर के काफिर नहीं कह सके थे, वो बातें कह रहा है। कद बदतिल बग़दाउ मिन अफ़वाहिहिम, और कुरान करीम कह रहा है ये कोई हैरत की बात नहीं, ये इनके अंदर की दुश्मनी है जो कभी कभी छलक कर इनके मुंह पर आ जाती है। वमा तुख्फी सुदूरुहुम अकबर, और जो कुछ दिलों के अंदर छुपा कर रखा हुआ है वो इससे बड़ा है, वो बहुत ज्यादा है, तुम उसको नहीं समझते हो, मगर तुम्हारी बदकिस्मती क्या है? हा अंतुम लाई तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, कभी देखो इसको सोचो, हा अंतुम लाई तुहिब्बूनहुम, तुम इन दुनिया के बदतरीन खलायक जिनको कुरान करीम कह रहा है इन्नल्लज़ीन कफरू मिन अहलिल किताब वल मुशरिकीन, वो इंसान जो अपने मालिक के मुनकिर हैं, उसको अपना मालिक नहीं मानते हैं, वो अपने आप को अहले किताब के हैं, वो अपने आप को मुशरिक के हैं, उलाइका हुम शर्रुल बरिया, ये कायनात में बदतरीन इंसान हैं, मगर तुम्हारा काम क्या है? ओ उम्मत मुस्लिमा, हा अंतुम उलाइ तुहिब्बूनहुम, तुम इनसे मोहब्बतें करते हो, इनकी तरह दाढ़ियां काट के चेहरे बनाते हो, उनकी तरह बाल रखते हो, उनकी तरह लिबास पहनते हो, उनकी तरह फहाशी में मुबतला होते हो, उनकी तरह गुनाहों में मुबतला होते हो, बेपर्दगी को उनकी तरह इख्तियार करते हो और दीन की धज्जियां उड़ाते हो, उनके तरीकों को अपनाने के लिए उनको अपना आइडियल बनाते हो। तुहिब्बूनहुम, तुम उनसे मोहब्बत करते हो, वला युहिब्बूनकुम, वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। कभी सोचा होता तुमने उनका हेड भी पहना, तुमने उनके एक एक तरीके को अपनाया, कभी उनको इसका ख्याल आया कि तुम्हें लुभाने के लिए सही, तुम्हें खुश करने के लिए सही, थोड़ी देर के लिए वो तुमसे मोहब्बत करते और तुम्हारा लिबास पहनते, कोई तुम्हारी पगड़ी पहन लेता, कोई तुम्हारा जुब्बा पहन लेता, कोई तुम्हारी दाढ़ी रख लेता, कोई तुम्हारे तरीके से तुम्हारी माशरत को इख्तियार करता, कोई तुम्हारे अखलाक को इख्तियार कर लेता, कोई तुम्हारे किरदार को इख्तियार कर लेता, कोई मामलात में तुम्हारे जैसे मामले करने लगता, तुमसे मोहब्बत करता। हा अंतुम लाइ तुहिब्बूनहुम वला युहिब्बूनकुम, हाय बदकिस्मत इंसानों, इसके बावजूद तुम उनसे मोहब्बत करते हो, तुम नफरत करते हो, चीखते हो, चिल्लाते हो, ये हमारे नबी की मजाक उड़ाते हैं, ये बदतरीन खलायक हैं। हम इंसानों को अमन का पैगाम देने के लिए आए और हम सब पर ईमान लाते हैं, वतुमिनूना बिल किताबी कुल्ली, हालांकि तुम हर एक किताब को मानते हो। क्या अजीब किस्म का तफावत है। एक तरफ तुम्हारा यह अकीदा है, अगर तुम हजरत मूसा अलैहि सलाम, हजरत ईसा अलैहि सलाम और तमाम अंबियाए किराम के ऊपर उस तरह ईमान ना लाओ जिस तरह के हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाते थे, तो तुम्हारा ईमान नाकिस होता है, बल्कि तुम कुफर की सरहदों से टकरा जाते हो। और दूसरी तरफ यह है कि अगर तुम्हारे नबी का इनकार न करें और उनकी तकजीब न करें, वो तब तक अपनी कौम के बंदे नहीं कहलाते। यहूदी
यहूदी नहीं हो सकता जब तक तुम्हारे नबी का इनकार न करे, ईसाई ईसाई नहीं हो सकता जब तक तुम्हारी किताब का इनकार न करे, और तू मुसलमान नहीं हो सकता जब तक के तौरात और इंजील और जबूर के ऊपर ईमान न लाए। तो उसको तुझसे मोहब्बत करनी चाहिए थी, मगर तुम उनसे मोहब्बत करते हो। तुम्हारा तो ये हाल है, वला तसुब्बु अल्लज़ीना यद्उना मिन दूनिल्लाह फयसुब्बु अल्लाह अदबन बिगैर इल्म। तुम उन पत्थरों को गालियां नहीं दे सकते जिनको लोग पूछते हैं कि कहीं वो पलट कर तुम्हारे मालिक को और अपने मालिक को गाली देने लग जाए। तुम्हारा तो ये हाल है, मगर वो तुम्हारे नबी को गालियां देते हैं, उनकी मजाक उड़ाते हैं, उनका कार्टून बनाते हैं, मगर उसके बावजूद हाय हाय। और जब वो तुम्हारे सामने होते हैं तो तुम्हें लुभाने के लिए कहते हैं कि हम तुम्हारे साथ हैं, लेकिन जब वो अकेले होते हैं वो तुम्हारे ऊपर अपने हाथ काटते हैं और तुम्हारी दुश्मनी का इजहार करते हैं, मगर तुम्हारा फिर भी यही हाल है। अगर माशरा बिगड़ रहा है, इसके सिवा और कोई बात नहीं है, बेदीनों की नक्काली कर रहा है, उन लोगों की नक्काली कर रहा है जो अल्लाह के दुश्मन, अल्लाह के हबीब के दुश्मन, मगर उसके बावजूद अपने आप को ईमान वाला भी कह रहा है, कलमा भी पढ़ रहा है, मगर नक्काली उनकी कर रहा है। पढ़ता है कुरान, या अय्युहल्लज़ीन आमनु ला तत्तखिज़ुल यहूद वन नसारा औलिया बादुहुम औलिया बाद वमन यतवल्लहुम मिनहुम फइन्नहु मिनहुम। ए ईमान वालो, तुम यहूदियों और ईसाइयों को अपना आइडियल न बनाओ, उनके साथ दोस्ती न लगाओ। वमन यतवल्लहुम मिनकुम, और जो तुम में से उनसे मोहब्बत करेगा, उनके जैसा बनने की कोशिश करेगा, हम ऐलान करते हैं फइन्नहु मिनहुम, वो उन्हीं में से है। आप तसव्वुर की निगाह में देखिए, 1400 साल पीछे चले जाइए, सहाबा इकराम को कौन सी चीज माने थी जिसके लिए कुर्बानियां दे रहे थे, इसके सिवा और क्या बात थी? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत थी, उस मोहब्बत की वजह से उन्होंने सब कुछ कुर्बान किया था। अपने आप को मुसीबतों में डाल रहे थे, परेशानियों में डाल रहे थे, लेकिन उस मोहब्बत के ऊपर सौदा नहीं कर रहे थे। आप देख रहे हैं कैसे मजलूम लोग हैं और किस ताकत के साथ दीन को मजबूती से पकड़ा हुआ था, और कुरान करीम कह रहा है कि क़यामत तक ऐसे लोग होते रहेंगे जो उसी तरह दीन को मजबूती से पकड़ेंगे। काश के मैं और आप उन लोगों में से हूं। आप देखें, ये सारे हालात उनके सामने भी हैं, सहाबा के सामने भी हैं। क्या हम हजरत सुमैया रजी अल्लाह ताला अन्हा और उनके शोहर हजरत यासिर और उनके बेटे हजरत अम्मार से ज्यादा मजलूम है? कोई औरत इसका तसव्वुर करे कि उसको अंगारों के ऊपर लिटाया जाए और फिर उसकी चर्बी से अंगारे पिघल, उनकी चर्बी के पिघलने से अंगारे बुझ जाएं और वो अपने मिशन को ना छोड़े। हम में से किसको इसके लिए मजबूर किया गया? किस बेटी को इसके लिए मजबूर किया गया कि उसको अंगारों पर लिटाया गया हो? किसको इसके लिए मजबूर किया गया कि उसको बोरी में लपेटा गया हो और उसको फिर धुआं दिया गया हो? किसको इसके लिए मजबूर किया गया कि उसको डंडू से मारा हो? हजरत उमर रजी अल्लाह तआला बार बार दौरे जहालत की अगर कोई बात याद करते थे तो इस पर रोते थे कि हजरत नहदिया और हजरत जुनैरा रजी अल्लाह तआला दो सहाबियात हैं, बहुत कम लोग उनके नाम से वाकिफ हैं। फरमाते थे कि अबू जहल उनकी पिटाई करता था कि तुम मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ दो, और जब वो थक जाता था तो फिर मैं उनको मारना शुरू करता था। लेकिन रब्बे काबा की कसम, हम मार मार के उनको थक जाते थे, मगर वो मारे खा करके नहीं थकते थे। इस मिशन के ऊपर कोई समझौता नहीं करते थे। हजरत अम्मार के वालिद हजरत यासिर रजी अल्लाह तआला की शहादत के लिए तारीख खामोश है, बस इतना कहती है कि यही मुसीबतें सहते सहते वो मर गए, गोया इन्हीं अंगारों के ऊपर पकते पकते आखिर वो पक गए, लेकिन इस मिशन के साथ उन्होंने समझौता नहीं किया। हजरत सुमैया ने इसके साथ समझौता नहीं किया, और वो दिलदोज मंजर, वो खतरनाक मंजर आप तसव्वुर की निगाहों से देखो, उनके लिए क्या मुश्किल था। वो थोड़ा सा समझौता कर लेते, थोड़ा सा समझौता कर लेते हालात के साथ, तो सारे हालात उनके साथ थे। अबू जहल ने दोनों टांगों के साथ ऊंट बांधा है और उसके बाद बर्चा लेकर इस कायनात का बदतरीन इंसान खड़ा होता है और कहता है कि अगर तू इस मिशन को छोड़ देगी, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ छोड़ देगी, तो मैं
तुझे मक्का की मैं तुझे आजाद कर दूंगा, तू मक्का की मलका बन जाएगी, अगर तू नहीं छोड़ेगी तो ये बर्छा देख और ये ऊंट देख, ये मुखालिफ सिमत दौड़ेंगे, तेरे जिस्म के दो टुकड़े हो जाएंगे और फिर मैं ये बर्छा तुझे मारूंगा और तेरा जिस्म चिर जाएगा। और उस कायनात के बदतरीन इंसान ने ऐसा ही किया, बर्छा भी मारा और ऊंट भी दौड़ाए और उनका जिस्म दो टुकड़े हो गया। मिनहुम मन कज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर। कुरान करीम ने कहा कुछ लोग हैं, मिनल मुमिनीन रिजालुन सदकू मा अहदुल्लाह अलैह, कुछ लोग होते हैं जब अल्लाह से वादा करते हैं, कलमा पढ़ते हैं, फिर उसको सच करके दिखाते हैं। मिनहुम मन कज़ा नहबहु व मिनहुम मन यंतज़िर, उनमें से कुछ तो ये देखो कुर्बानियां दे चुके हैं और कुछ मुंतज़िर हैं, ये कुर्बानियों से घबराते नहीं है। अगर वो हालात के साथ समझौता कर लेते कौन सी मुश्किल थी। हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला जिनको अंगारों पर लिटाया जाता था और उनके गले में रस्सा डालकर और उनको घसीटा जाता था, और हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने किसी वक्त में उनको अपनी गद्दी के ऊपर बिठाया, नहीं उनको नहीं, खब्बाब इब्ने इर्त रजी अल्लाह तआला को अपनी गद्दी पर बिठाया और फरमाया कि मैं इस गद्दी के लायक तुमसे बढ़कर सिर्फ बिलाल को समझता हूँ। हजरत खब्बाब ने फरमाया कि इस वजह से कि बिलाल ने ज्यादा कुर्बानियां दी। हजरत उमर ने फरमाया इसी वजह से। फरमाया अगर बिलाल का रुतबा बुलंद है, वो मस्जिद नबी के मुअज्जिन है, तो मुझे आपकी ये सोच तस्लीम है, लेकिन अगर उनकी कुर्बानियां ज्यादा लगी हैं और उन्होंने मसाइब ज्यादा बर्दाश्त किए हैं तो फिर मुझे कहने दीजिए। बिलाल हबशी को घसीटा जाता था, मक्का के उबाश लड़के उनके गले में रस्सी डालकर उनको घसीटते थे और मक्का के मुशरिक उनको तपते हुए पत्थरों के ऊपर लिटा करके ऊपर से पत्थर रखते थे, लेकिन मुझे कहने दीजिए कि मैं उस बदबख्त औरत का गुलाम था कि जिसको कोई शर्म हया नहीं थी और मेरे मुझे अंगारों के ऊपर लिटाती थी। रब्बे काबा की कसम, कभी अंगारे और किसी से नहीं बुझे, मेरे जिस्म की चर्बी पिघलती थी उससे अंगारे बुझते थे और किसी वजह से नहीं बुझते थे। और ये कह करके अपनी कमर से कपड़ा हटाया और फरमाया कि ये देख लीजिए मेरी कमर का क्या हाल हुआ है, क्या हाल हुआ। मैं ये कहना चाहता हूं असल में बात क्या थी, इस मिशन के साथ जिन लोगों ने समझौता किया था और किसी चीज से समझौता नहीं करते थे, मसला क्या था। सहाबा की बात को यहीं छोड़ो, वक्त बहुत कम है, आगे बढ़ता हूं, सिर्फ 5 मिनट रह गए हैं। ताबीन का दौर है, सहाबा दुनिया से जा चुके हैं, सहाबा के तरबियत याफ्ता एक शख्स है और अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ये इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत के उलमा बनी इसराइल के अंबिया की तरह होंगे, और आपने फरमाया वो काम करेंगे जो बनी इसराइल के अंबिया ने किया। बनी इसराइल के अंबिया में हजरत यूसुफ अलैहि सलाम थे, वो सारा वक्त आपकी निगाह में है। वो नौजवान जो बेराहरवी के शिकार हैं और जो कहते हैं जी हालात में फंस गए, क्या करें हम बच नहीं सकते हैं बेहयाई से, एक ही हजरत यूसुफ अलैहि सलाम का जुमला तसव्वुर की निगाहों से देखो, ज़लीखा किस तरह अंदर की कोठी में ले जाती है और वग़ल्लक़तिल अबवाब और सारे दरवाजे बंद करती है और उसके बाद कहती है क़ालत हई तलक, तुझसे कहती हूँ आ जा, अब देरी क्या है। एक ही उनका जुमला क़ाला मआज़ अल्लाह, अल्लाह तू मुझे बचा, अल्लाह तू मुझे बचा, एक ही जुमला है जो ज़लीखा को पानी पानी कर देता है और बेहयाई को पसीना आ जाता है, गुनाह को खौफ से पसीना आता है। आगे कुरान करीम का अंदाज देखो, लिनसरिफान हो, हम उनसे बुराई को दूर करना चाहते थे, एक सदा लगाई और दरवाजा तबकल बाब व कद्दत कमीसहु मिन दुबर, दौड़े दरवाजे की तरफ, नहीं सोचा कि दरवाजा बंद है और ताला लगा हुआ है कैसा खुलेगा, बस से सोचा कि मेरा काम दौड़ना है, दरवाजे का काम खुलना है, जिस गेट पर पहुंचते हैं वो गेट खुलता चला जाता है। ये हजरत यूसुफ अलैहि सलाम का किरदार है। तो इस हदीस के मुताबिक इस उम्मत में भी क़यामत तक ऐसे जवान पैदा होंगे, उम्मत बांझ नहीं है और आज भी इस तरह के वाकयात पेश किए जा सकते हैं। और मैंने सोचा कि शायद बहुत ज्यादा वक्त होगा, मैंने उसके लिए कुछ वाकयात जमा किए थे लेकिन वक्त नहीं, और बहुत सारे वाकयात आप खुद जानते हैं। मैं तो सिर्फ एक वाकया जो सहाबा के दौर के तरबियत याफ्ता थे, हजरत उबैद इब्ने उमर रजी अल्लाह तआला, मक्का में एक औरत रहती है, बहुत हसीन और जमील है और उसको अपने हुस्न के ऊपर नाज भी है और किरदार में थोड़ी कमजोर भी है। एक वक्त में शीशे के सामने अपने चेहरे को देखती है, अपने शोहर से कहती है कि तुम बताओ
इस चेहरे को अगर कोई देख ले, क्या वो फितने से बच सकता है, वो गुनाह से बच सकता है? नहीं बच सकता है। इस चेहरे को जो भी देखेगा वो फितने में पड़ जाएगा। उसके शोहर ने कहा, ये उम्मत बांझ नहीं है, ऐसे लोग क्यामत तक पैदा होंगे। खुद इस मक्का के अंदर उबैद इब्ने उमैर ऐसे इंसान है कि जो तुझे देखेंगे मगर उसके बावजूद फितने में नहीं पड़ेंगे। उसने कहा कि मुझे फिर इजाजत दीजिए कि मैं इसको आजमा लूं, जरा इम्तिहान कर लूं। शोहर ने कहा कि आजमा ले। उसने कहा जा तू आजमा ले, नहीं तू कामयाब होगी। वो गई हजरत उबैद इब्ने उमैर के पास और बहाना बनाया कि मैं आपसे एक मसला पूछना चाहती हूँ। और उससे पहले वो आयतें नाजिल हो चुकी है, फसअलूहु मिन वराए हिजाब, पर्दे के पीछे से सवाल करो, और जब घर से बाहर निकलो तो अपने ऊपर तो अपने चेहरे को ढांक करके पर्दा करके बाहर निकलो। वो सब उसको मालूम है। और मक्का का माहौल ऐसा नहीं है कि कोई औरत बेपर्दा बाहर निकल सके। ये पर्दे के साथ निकलती है, उनका दरवाजा खटखटाती है और पर्दा करके अंदर जाती है कि एक बड़ा जरूरी मसला पूछना है, उस मसले के बगैर मैं रह नहीं सकती हूँ और आपके सिवा कोई बता नहीं सकता है। उन्होंने फरमाया कि ठीक है, मसला पूछने के लिए आ जाओ। और जब वो मसला पूछने के लिए बैठती है, इधर उधर की बातें करती है, अपने चेहरे से कपड़ा हटाती है और उसके बाद एकदम कहती है, मसला तो बाद में बताऊंगी मगर मैं क्या बताऊं, मैं आप पर आशिक हो चुकी हूं, अब मैं बाहर नहीं जा सकती हूं, आप मेरे लिए कुछ गौर कीजिए। फरमाया मैं तेरे बारे में गौर करूंगा लेकिन उससे पहले मेरे चंद सवालों का जवाब दो। जब तेरे सामने हजरत इजराइल आएंगे, मौत का मंजर होगा, तेरी जान निकलने के लिए इजराइल सामने आ जाए, मलकुल मौत आ जाए और तुझे मालूम हो ये मलकुल मौत है, अब मेरी जान निकली जा रही है, अब मुझे दुनिया को छोड़ना है, माँ बाप को, रिश्तेदारों को, सबको छोड़कर अकेले निकलना है और घर से मेरी मैयत निकलनी है और कोई मेरे साथ नहीं जाना है। उस वक्त में मलकुल मौत तेरे सामने मौजूद हो, तू क्या कह सकती है मुझे कि मेरे बारे में गौर करो? उसने कहा नहीं कह सकती हूँ। जिसके सामने मौत का मंजर हो, जिसके सामने ये वजूह यौमैदिन नाज़िरा इला रब्बिहा नाज़िरा व वजूह यौमैदिन बासिरा तज़ुन्नु अन युफ़अल बिहा फ़ाक़िरा, जिसके सामने ये मंजर हो, कुछ चेहरे हशाश और बशाश हूँ, खिलखिलाते हूँ और कुछ चेहरे उदास हूँ, और उनको लगे कि अब कमर तोड़ी जाएगी, अब रब की अदालत में पेश करने के लिए रूह निकाली जाएगी। वजाअत सकरतुल मौत बिलहक ज़ालिका मा कुंत मिन्हु तहीद, उनसे कहा जाए कि ये मौत की बेहोशी आ गई, इससे तू भागा करता था, अब भाग करके दिखा। उस वक्त में तू मुझसे ये सवाल कर सकेगी? उसने कहा नहीं कर सकती हूँ। कहा दूसरा सवाल, तुझे कब्र में डाला गया, तेरे रिश्तेदार वापस आ गए, तेरे घर वाले वापस आ गए और ऊपर से बंद कर दिया गया और कब्र के कीड़े हैं और रात की अंधेरी है और कब्र की अंधेरी है और फिर तेरे पास मुनकर नकीर पूछ रहे हैं, मर रब्बुक, तेरा रब कौन है, तेरा दीन क्या है, और मा तकूलु फी हाज़ा रजुल, और इनके बारे में तू क्या कहती है? ये मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेरे सामने है। मक्का के काफिरों से पूछा था, अलम यारिफु रसूलहुम अफलम यारिफ अवलम यारिफु रसूलहुम, क्या इन्होंने अपने रसूल को नहीं पहचाना, इसलिए नहीं मानते हैं? वो रसूल जिसको चिंदू ने पहचाना, जिसको दंदू ने पहचाना, जिनको झाड़ियों ने पहचाना और जिसको चांद ने पहचाना। ए मक्का के मुशरिको, क्या तुमने इसको नहीं पहचाना, इसलिए नहीं मानते हो? और फिर कुरान करीम ने कहा, बल जाहुम बिल हक, नहीं नहीं तुमने पहचाना है, असल में वो हक लेकर के आए हैं और हक तुम्हारे हलक से नीचे नहीं उतरता है। उस कब्र के मंजर में अगर तुझसे ये सवाल हो तो क्या तू ये मुझसे कहेगी कि मेरी जरूरत पूरी करो और मेरे साथ नौज बिल्ला गुनाह करो? क्या उस वक्त में तू ये सोच सकती है? उसने कहा मैं नहीं सोच सकती हूँ। कहा आगे बढ़ जाओ, महशर का मैदान है, ओह तो सब के सब इंसान हाजिर है और एक दूसरे को पहचान रहे हैं, लेकिन ला यसलु हमीमुन हमीमा, कोई दोस्त किसी दोस्त को नहीं पहचानता। यौमैति युनफखु फिस्सूर फला अंसाब बैनहुम, जब सूर फूका गया, अदालत में हाजिरी हुई, अब रिश्तेदारी कुछ नहीं, कोई काम नहीं आ रहा है। और मुजरिम ये चाहता है, काश आज मेरी जान छूट जाए, चाहे मेरी तरफ से सारे लोग जहन्नम में चले जाए और तुझे रब के सामने ले जाया जा रहा हो, उस वक्त में तू ये सोच सकती है? उसने कहा नहीं सोच सकती हूँ। कहा फिर जब अमाल नामे मिल रहे हो, अम्मा मन उतिया किताब हो बियमीन, हाय ये वैसा खतरनाक मंजर है, मैं और आप सब नहीं घबराते, सहाबा घबराते हैं, अल्लाह ने दुनिया में लाज रखी, उसके दीन की वजह से चेहरे हमारे महफूज रहे और हमारे चेहरों पर नहीं लिखा गया, अंदर के हालात बाहर नहीं आए। हर आदमी जब अपनी किताबें जिंदगी पढ़ता है और सोचता है कि क़यामत के दिन
दिन मुझे मेरी किताब जिंदगी मिलेगी और कहा जाएगा इकरा किताबक कफा भी नफ्सी कल यौम अलैक हसीबा, पढ़ ये तेरी किताब है, आज तू अपना हिसाब लेने के लिए काफी है। और आदमी देखेगा माली हादल किताब ला युगादिरु सगीरा वला कबीरा, ये कैसी किताब है, न रात की तन्हाई को छोड़ा न दिन के उजाले को छोड़ा, सब कुछ इसके अंदर मौजूद है। फिर क्या हो गया उस वक्त में, तू इस काम के बुरे इस बुरे गुनाह का तू ख्याल कर सकती है। उसने उसकी एक चीख निकली, उसने कहा मुझे काश वापस जाने दीजिए, मैं नहीं सोच सकती हूँ। ये सब वही सोचेगा जो आखरत को भूल जाता है। मेरे भाइयों, उस तसव्वुर का, उस मंजर का एक मरतबा तसव्वुर करो जब मुझे और आपको महशर के मैदान में खड़ा किया जाएगा, आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हौज पर हम पेश होंगे और हम उस वक्त में भीख मांगेंगे आपसे शफात की और आपके हौज के पानी की भीख मांगेंगे। और आप वो हदीस में सुन चुके कि उस वक्त में ऐसे ऐसे बदनसीब भी लोग आएंगे जो आगे बढ़ेंगे और मैं उनको पानी देना भी चाहूंगा, लेकिन जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहेंगे ये नाम आपका लेते थे, काम किसी और का करते थे। मैं कहूंगा सोहतन सोहतन, तुमने मुझको बदनाम किया, मेरे सहाबा का नाम रखा और तुम्हारी बेटियों ने मेरे बेटियों के नाम रखे, मेरी बीवियों जैसे नाम रखे, और काम तुमने वो किए जिससे यहूदी भी शर्माए, जिससे ईसाई भी शर्माए, जो हैवानों से बदतर काम किए। सोहतन सोहतन मंजल्लदी गैर बादी दीनी, दफा हो जाओ दफा हो जाओ, आज तुम मेरे सामने आने के लायक नहीं। जब इंसान को यह तसव्वुर पैदा होता है फिर माशरा दुरुस्त होता है, फिर हालात दुरुस्त होते हैं। और फिर एक मरतबा अर्ज करता हूं, अगर नहीं सोचेंगे, अल्लाह का दीन मोहताज नहीं है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, जो मैंने आयत पढ़ी थी यहूदियों से दोस्ती न लगाओ, उसी के आगे है मन यर्तद्दा मिनकुम अन दीनिही फसौफ यातिल्लाहु बिकौमिन युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहुम। और मौजूद है उलमाए किराम, ये क़यामत तक के लिए है, ये सिर्फ उसी दौर के लिए नहीं। फरमाया अगर तुम मुर्तद हो जाओगे, ईसाइयों और यहूदियों की तरह जिंदगी अपनाने लगोगे, मुझे कोई परवाह नहीं, मैं उनको पैदा करूंगा जो जिनसे मैं मोहब्बत करता हूँ, जो मुझसे मोहब्बत करते होंगे, ला यखाफूना लौमत लाइम, और मेरे दीन को अपनाते हुए उनको शर्म नहीं आएगी। आज उम्मत को दीन अपनाते हुए शर्म के सिवा और क्या मसला है, सिर्फ शर्म आ रही है। फरमाया बेशर्मों, फिर उनको पैदा करूंगा जिनको शर्म नहीं आएगी। मोमिन वो होते हैं, इन्नमा वलीकुम अल्लाह व रसूलुहु वल्लज़ीना आमनु, तुम्हारे दोस्त सिर्फ अल्लाह है, तुम्हारा दोस्त अल्लाह का नबी है, तुम्हारा दोस्त वो ईमान वाले हैं जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात अदा करते हैं, अपने मालिक के हुक्मों के आगे झुके रहते हैं। और किसी के दिमाग में शैतान दाखिल करे कि फिर तो उम्मत खतरे में पड़ जाएगी, जवाब दिया वो मन यतवल्लल्लाह, जो अल्लाह से दोस्ती लगा लेगा, फइन्न हिज़्बल्लाहि हुमुल ग़ालिबून, फिर अल्लाह की जमात ही ग़ालिब आती है। काश के हम इस मन बात को समझें, इस नुक्ते को समझें, दीन हमारा मोहताज नहीं, हम दीन के मोहताज हैं। और आज हालात बिल्कुल ऐसे हैं जो तेजी के साथ लोग ईमान ला रहे हैं। हमारे शुरू के मेहमान मुकर्रम ने कहा था, जहां ये खुश आइंद बात है यहां ये खतरे वाली घंटी भी बज रही है कि कहां ही जो सदियों से नमाजें पढ़ने वाले थे और जिनकी पेशानियों के ऊपर निशान थे, कहीं ऐसा तो नहीं है कि इनके लिए अस्तब्द कौमन गैरकुम सुम्म ला यकूनु अम्सालकुम का ऐलान हो गया है कि अगर तुम मेरे दीन पर नहीं चलते हो, मैं उनको लाऊंगा जिनको सुन्नतें अपनाते हुए शर्म नहीं आएगी। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।